लो व्हाट्सअप एवरीवन, मैं अभिनव विजय, आपका फिटनेस बड़ी। गाइस, आज के इस वीडियो में मैं बात करने जा रहा हूँ पुशअप्स के वेरिएशंस के बारे में। पुशअप्स के वैसे तो बहुत सारे वेरिएशंस होते हैं, पर उनमें से कुछ सेलेक्टेड और कुछ इफेक्टिव 8 वेरिएशंस आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ। गाइस, पुशअप सिर्फ आपकी चेस्ट पे ही टारगेट नहीं करता, वो चेस्ट के साथ साथ आपकी ट्राई, आपके शोल्डर, आपकी एब्स, आपके ट्रैप्स, इन सभी को टारगेट करता है। तो मैं 8 वेरिएशन दिखाने वाला हूँ, वो इन सभी मसल्स को टारगेट करता है। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम, लेट्स गेट स्टार्टेड।
करना कैसे है, आपको हर एक्सरसाइज को 30 सेकंड परफॉर्म करना है और उसके बीच में 10 से 15 सेकंड का रेस्ट लेना है। 15 सेकंड से ज़्यादा रेस्ट आपको दोनों एक्सरसाइज के बीच में नहीं रखना है। गाइस पुशअप एक बहुत ही अच्छी एक्सरसाइज है बिकॉज ये एक ही मसल को टारगेट नहीं करती है, ये आपकी बॉडी की मल्टीपल मसल्स को टारगेट करती है और आपकी जो ओवरऑल बॉडी पोस्चर होता है उसको भी इम्प्रूव करती है। आई होप गाइस आपको आज का ये जो वीडियो है वो पसंद आया होगा। हमें प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और आगे आने वाले वीडियोज़ में आप किन टॉपिक से वीडियोज़ देखना चाहते हैं, मैं ज़रूर उन पर वीडियो बनाऊँगा। ऐसे ही और वीडियोज़ देखने के लिए स्टे ट्यून्ड विद अस। नमस्ते।